मेरी जुबां और आपके जज्बात श्रृंखला की 12वीं कड़ी में मैं डॉक्टर मीनाक्षी तेज आप सभी को नमन करती हूँ। आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं कामना करती हूँ कि सभी के हृदय में प्रेम का दीप जले। आज मैं आपके समक्ष कवित्री श्रीमती सीमा पटेल की कुछ कविताएं लेकर उपस्थित हूँ। आइए सुनते हैं उनकी पहली कविता, जिसका शीर्षक है डायरी। कभी सूखे फूल, कभी तितली तो कभी मोर पंखी। कभी सूखे फूल, कभी तितली तो कभी मोर पंखी। और कभी कभी और कभी कभी कागज की छोटी छोटी मुड़ी हुई चिटें मिलेंगी तुम्हें मेरी डायरी में। यही तो होंगी मेरी ऋचाएं, यही तो होंगी मेरी ऋचाएं सिर्फ तुम्हारे लिए। सहज कर रख लेना, सहज कर रख लेना, अक्सर याद आऊंगी, भुला न पाओगे कभी। होंगी होंगी डायरी के पन्नों में कुछ कविताएं, तुम्हारे दिए हुए नेह की भीनी खुशबू में लिपटी। और तुम्हारे मनोहार में लिखी गई अनगिनत कविताएं भी सिर्फ तुम्हारे लिए। उसमें और भी अनेक वेदना संवेदना में डूबी टूटी थकी कलम से कुछ प्रेम पातियां भी मिलेंगी। हो सकता है, हो सकता है कुछ शब्द आज भी गीले हों प्रेम विरह से। उनको भी पढ़ लेना जो सिर्फ तुम्हारे लिए। पढ़ लेना मेरे जीवन के हर संवेग को, पढ़ लेना मेरे जीवन के हर संवेग को जो अनपढ़ा अनगढ़ा रह गया था तुम्हारी अन्य व्यवस्थाओं के कारण। और फिर तुम भी लिख देना कोरे बचे पन्नों पर अपने सोए हुए शब्दों की अनुभूति मेरी डायरी में। दूसरी कविता का शीर्षक स्त्री का समर्पण। कभी शांत मन से बैठो, कभी शांत मन से बैठो किसी नदी के किनारे, फिर देखो उसकी गहराई, कितना पानी समाया है। वो चंचल भी है, चपल भी है, भरे हुए है अपने अंदर कितना कोलाहल। फिर भी लहराती है, इतराती है, बल खाती है, प्यार को समेटे हुए देती है ठंडी बयार। समा जाती है किसी समंदर के सीने में, समा जाती है किसी समंदर के सीने में, हो जाती है विलीन, खो देती है अपना अस्तित्व, अपना रूप रंग, अपनी मिठास। हो जाती है थोड़ी सी नमकीन, कुछ खारी सी। क्यों? क्योंकि बन जाती है वो समुद्र की प्रेयसी, उसके प्रेम में आसक्त मीरा सी। समुद्र भी अपना लेता है, समा लेता है, भर लेता है अपनी मजबूत बाहों में। दे देता है उसे अपना रूप रंग आकार और अपना नाम भी। नदी भी समुद्र की आगोश में सहज ही गुम हो जाती है, उसमें ही एकाकार हो जाती है, मिटा देती है अपनी पहचान को, अपने नाम को, अपने अस्तित्व को। और और अंत में बन जाती है एक विशाल रूप समुद्र सी, प्रेम की चिर निर्झरणी। तीसरी और अंतिम कविता का शीर्षक है उम्र। पूछता है आईना अक्सर, पूछता है आईना अक्सर उम्र का हिसाब, चेहरे पर छाई बेवक्त बदलियों का जवाब। स्त्री हूं, स्त्री हूं, मैं नहीं रखती उम्र का हिसाब, उदासियों पर डाल देती हूँ मुस्कुराहट का हिसाब। इसलिए इसलिए ओ आईना ना पूछ मुझसे मेरी उम्र का हिसाब, देती नहीं हूं वक्त कभी खुद को संवार लूं, देती नहीं हूं वक्त कभी खुद को संवार लूं, घर के साथ साथ कभी खुद को निखार लूं। लेकिन लेकिन निखरी हुई एक शाम हूं सिंदूर से सजी, बहती हुई नदी हूं हिलोर से भरी। क्षण भर नहीं हूं थमती, क्षण भर नहीं हूं थमती जीवन में एक पल, बहती हुई मलय हूं शीतल बयार सी। इसलिए इसलिए ओ आईना न पूछ मुझसे मेरी उम्र का हिसाब, चेहरे पर छाई बेवक्त बदलियों का जवाब। धन्यवाद।